पहले तो ये देखना कि रिकॉर्डिंग हो रहा है कि नहीं इसकी। अच्छा ऑन करके रहेगा ना। इस साल कितना पारिवारिक माहौल है ना। है दोस्तों, कैसे हो आप लोग सब? आज तो आज हम जा रहे हैं पूर्णिया का सिटी काली मंदिर घूमने के लिए। मेरा दोस्त भी आ रहा है, हम लोग साथ में निकलेंगे और बहुत मस्ती करेंगे रोड में। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिए और चलते हैं। चलिए अपनी गाड़ी का इंजन स्टार्ट करते हैं।
खत्म, बाय बाय, टाटा।